हेलो गाइस गुड मॉर्निंग हम तो आप चैनल तो में तो ब्लॉग आता नहीं कारण के अमे पाटण छे जानो दो खंस तो पाटण में सू अमे तो जानो दो खंस तो तो कोई बात नहीं ऐसा है पक्का जिन्हें नहीं तो और तो वाला मस्त है और आप मानो